एक कप पानी में 5 से 7 ताजी तुलसी की पत्तियां डालकर उबाल ले। जब पानी आधा रह जाए तो छान ले। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच शहद मिलाएं। इस मिश्रण को गुनगुना करके सुबह और रात में सोने से पहले पिए। इससे आपके ठंड से होने वाली खांसी में राहत मिलेगी, गले की खराश और जलन कम होगी, कफ को ढीला कर बाहर निकालने में मदद होगी। आपकी इम्यूनिटी को भी ये मजबूत बनाएगी। सर्दी जुकाम के लक्षण कम होगी।